अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यूज़ रोज़ाना चैनल में आपका इस्तकबाल है। रेलवे में 1 लाख से ज़्यादा ओहदों के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। रेलवे भर्ती सेल आरआरसी ने 1 लाख से ज़्यादा पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आरआरसी ग्रुप डी नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे लोग इन पदों पर रजिस्टर कर सकते हैं। आरआरसी कुल 1,03,769 पदों पर भर्ती करेगा। रेलवे ने भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आरआरबी की वेबसाइट पर जारी कर दिया है। इच्छुक उम्मीदवार आरआरबी वेबसाइट पर जाकर रजिस्टर कर सकते हैं। बता दें कि ये भर्ती रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी द्वारा की जाएगी, लेकिन रजिस्ट्रेशन आरआरबी वेबसाइट पर जाकर करना होगा। बता दें कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 12 अप्रैल 2019 है। इन पदों पर रजिस्ट्रेशन करने वाले उम्मीदवारों को कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा देनी होगी।